ऐसा आप देख रहे हैं मेडिकल फैक्ट ऑफिशियल। सो गाइस दिस इज़ अ ब्रो जेडेक्स सिरप है। ये खांसी के लिए सिरप है, काफ़ी अच्छा सिरप है, इसका यूज़ आप कर सकते हैं। सो गाइस सब्सक्राइब चैनल क्लिक देखे रहेगा, ये आपको 130 रुपये में मिल जाएगा। सो गाइस सब्सक्राइब चैनल क्लिक द बेल आइकन। खांसी के लिए काफ़ी अच्छा है ये, काफ़ी कम आराम दे देता है काफ़ी कम टाइम में। सो गाइस सब्सक्राइब चैनल क्लिक द बेल आइकन। थैंक यू गाइस। इसमें डेक्सोमेथासोन हाइड्रोक्लोराइड हाइड्रोब्रोमीन मेटल सिरप है, काफ़ी अच्छा है। सो गाइस सब्सक्राइब चैनल क्लिक द बेल आइकन। थैंक यू सो मच।